ناظرین وائس آف جموں اینڈ کشمیر کی ایک اور قسط کے ساتھ عمر فاروق اور ممتاز خان آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج پروگرام کا آغاز ہم جو ہے حسب معمول کشمیر کی صورتحال سے کرتے ہیں. پچھلے چند دنوں میں جو انتہائی دلچسپ اور ایک طرح سے ہندوستانی حکومت کی بوکھلاہٹ کا مظاہرہ کرتی ہوئی حرکت جو ہوئی وہ یہ تھا کہ ایک برٹش ایم پی خاتون جو ان کے برٹش پارلیمنٹری کمیٹی آن کشمیر اس کی وہ سربراہ رہی ہے, وہ ایک ویلڈ ویزے پہ, اس کے پاس ای ویزا تھا جس پہ وہ دہلی پہنچی, لیکن وہاں پہ اس کے ساتھ کافی برا سلوک کر کے اور اس کو وہاں سے ڈپورٹ کر دیا گیا. تو اس چیز سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہندوستانی حکومت کافی بوکھلائی ہوئی ہے. ایک طرف وہ جو ہے اپنے من پسند نمائندوں کو یورپین یونین کے اور یا کہیں سے بھی اگر ان کو کوئی مل جائے فوراً جو ان سے سمپتھیٹک ہے ان کو لا کے ایک کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں جو ہے وہ کشمیر دکھانا چاہتے ہیں تاکہ ایک نارملسی کا لوگوں میں تاثر جائے, جبکہ دوسری طرف کسی کو بھی جیسے ہندوستان کے اندر بھی جو سیاستدان ہیں اور جو صحافی ہیں جو کرٹیکل ہیں ان کی پالیسی کے ان کو بھی آزادی کے ساتھ کشمیر میں جانے کی اجازت نہیں ہے, اور باہر سے بھی کوئی آئے تو اس کے ساتھ انتہائی جو اس خاتون نے بتایا کہ انتہائی برا سلوک کر کے اس کو جو ہے وہاں سے نکالا گیا ہے. تو ممتاز صاحب اس بارے میں آپ کی کیا خیال ہے کہ ہندوستانی حکومت کچھ بوکھلاہٹ کا شکار ہے کیا ہے, کیونکہ ان تمام چیزوں کی وجہ سے ان کی انٹرنیشنلی کافی سبکی ہوتی ہے, کافی بے عزتی ہوتی ہے, تو وہ کیا سوچ کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ دیکھیے جو ہندوستان کی حکومت کا جو رویہ رہا ہے 5 اگست کے بعد خاص کر کے کشمیر کے حوالے سے, وہ اس سے ان کی جو پالیسی نظر آتی ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ ایک طرف وہ یہ شو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کسی بین الاقوامی پریشر یا دباؤ کا پرواہ نہیں کرتے ہیں, ہم کسی کی مداخلت برداشت نہیں کرتے ہیں چونکہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے. یہ ان کا ایک سٹانس رہا ہے کشمیر کے حوالے سے جب سے ایک عرصے سے لے کے, اور یہ جو حکومت ہے جو بی جے پی کی ان کا اور بھی ایک اگریسو اس پہ ایٹیٹیوڈ انہوں نے بنایا اس چیز کو کرا. لیکن اگر دوسری طرف ہم ان کا جو ایکشنز ہیں اگر اس کو ہم دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ ہر طرف یعنی اپنی اس کو لیجیٹیمیسی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے پہلے ایک یورپین جو ایم ای پیز تھے ان کو جو ان کے سوچ سے مطابقت رکھتے تھے ان کے بیانیہ کو آن کرتے تھے تو ان کو سپانسرڈ ایک وہاں ٹور کروایا جس پہ خاصا ان کے خلاف کرٹیسزم آیا. پھر اس کے بعد ایک اور ڈیلیگیشن کو جو ڈپلومیٹس کو لے گئے جو ابھی تقریباً ہفتہ پہلے نہیں اس سے پہلے ایک کو لے گئے تھے جس میں یہ یورپین اور دوسروں نے انکار کر دیا تھا, تو پھر وہ افریقن اور دوسرے مکس کر کے وہ لے گئے تھے سری نگر میں, اور وہ بھی وہاں شکارہ میں گھما کے چند اپنے اپروو جو ان کا گروپس تھے ان سے ملا کے. پھر تھرڈ انہوں نے ابھی جو 11-12 جو ممالک کے سفیر تھے ان کو لے کے گئے, یہ وہ لوگ تھے یورپین اس کے جس میں فرانس اور کچھ نے واپس آ کے ان پہ کہا کہ یہ جو پابندیاں ہیں یہ فوری ختم ہونی چاہیے. تو اب یہ جو برٹش ایم پی ہے یہ وہاں پہ جا رہی تھی, وہ کہہ رہی ہے اس کی کوئی کزن وہاں پہ رہتی ہے اور فیملی رہتی ہے تو ان سے ملنے کے لیے, لیکن چونکہ یہ اس کی پولیٹیکل جو کانسٹیچوئنسی ہے وہ کشمیری اس میں کافی آباد ہیں اس حوالے سے, پھر یہ کشمیر کی جو پارلیمنی کمیٹی ہے اس کو بھی چیئر کرتی ہے, تو اس حوالے سے یہ وہاں پہ جو ایشوز ہیں اور خاص کر کے 5 اگست کے بعد جو ایشوز ہندوستان نے وہاں پہ پیدا کیے ہیں کشمیر کے اندر تو اس پہ یہ خاصی کرٹیکل رہی ہے. تو اب ہندوستان نے اس پہ الزام یہ لگایا, یہ دلی سے واپس کیا اس کو کہ آپ جو ہے وہ پاکستانی لابی کے ساتھ کام کرتی ہیں, پاکستان کے لیے کام کرتی ہیں, اس لیے ہم آپ کو یہاں پہ جو ہے وہ آنے کی اجازت نہیں دیتے ہیں. اب
आप ये चाह रहे हैं कि जो आपकी ज़बान बोले तो वो तो ठीक है, जो आपके जो इकदामात की जो गलत इकदामात भी हैं उनको जो है वो जायज़ करें। मैं एक मीडिया पे देख रहा था, रिपब्लिक जो टीवी का, तो उन्होंने एक जो जर्नलिस्ट है उसको, ब्रिटिश जर्नलिस्ट, उसको लिया हुआ था, तो वो ये कह रही थी कि ये पाकिस्तान लाबी इसको स्पॉन्सर करती है और ये करती है। अब ज़ाहिर है आप भी चुन के उन जर्नलिस्टों को लेते हैं जो आपके बयानियाँ को जो है वो आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन इसमें यानी सबसे जो इंटरेस्टिंग बात ये है कि एक तरफ तो हम रोनर होते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत कुछ नहीं कर रही यहाँ पे, और जो इन वन वे अगर आप देखें तो इंडियन हुकूमत को ओन करना चाहिए कि ये तो जो कश्मीर की बात करते थे नहीं करते, लेकिन ये ज़बरदस्ती उनको क्रेडिट दे रहे हैं। हालांकि मेरे ख्याल में पाकिस्तान का, कम से कम पाकिस्तान की हुकूमत का, शायद इंग्लैंड में बैठे हो उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो लोग हों उन्होंने कुछ कन्विंस किया हो, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तानी हुकूमत या अपोजिशन या कोई भी कोई ऐसा काम कर रहा है जो कश्मीर के लिए किसी भी तरह से जो है पॉजिटिव है। तो ये ज़बरदस्ती पाकिस्तान को क्रेडिट दे रहे हैं, तो इस तरह तो एक तरह से पाकिस्तान की डिप्लोमेसी किए बगैर उसकी फतह है। न सिर्फ डिप्लोमेसी, आप ये देखें ना कि अब ये जो न्यूज़ है अब ये चली जाती, शायद वहाँ से वापस भी आ जाती, किसी को ना पता होता, क्योंकि उसने दिल्ली में ही रहना था। कश्मीर तो जाने के लिए आपको स्पेशल एक परमिशन चाहिए होती है, आप नहीं जा सकते। लेकिन उसकी न्यूज़ इतनी हाईलाइट हुई कि हर मीडिया ने उसको उठाया, तो हिंदुस्तान के तमाम मीडिया ने उठाया। अच्छा, आप उसको भी नहीं जाने दे रहे हैं, आप अपने जर्नलिस्ट को वहाँ पर नहीं जाने दे रहे, अपने पॉलिटिकल जो अपोजिशन है उनको नहीं वहाँ पे जाने दे रहे, आप दूसरे को भी वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तानी लॉबी के लिए काम कर रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जिन लोगों को आप ले गए हैं तो वो इसका आपके लिए काम कर रहे हैं या आपकी लॉबी के लोग हैं। फिर तो चूंकि वहाँ पे कोई न्यूट्रलिटी का, इम्पार्शलिटी का कोई कंसेप्ट तो बचा ही नहीं है ना, कि आप सिर्फ उन लोगों को ले जाएंगे कि आप पहले उनको फिर आप एग्री करवाते हैं कि आप ये इस पे ज़िद नहीं करेंगे कि हमने आम लोगों से मिलना है। दूसरी जो लीडरशिप वहाँ पे जेलों में है या जो एनसी की, पीडीपी की दूसरी जो लीडरशिप है उससे भी हमने मिलना है, नहीं अप्रूव्ड जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड ग्रुप से आपने उनसे मिलके शिकारा में घूम के आना है वापस। एक सवाल ये उठता है कि क्या हिंदुस्तानी हुकूमत मफलूज हो गई है, क्योंकि उन्होंने जो भी किया हम उसके ख़िलाफ़ हैं, लेकिन चले उन्होंने कुछ सोच समझ के किया होगा। अब 6 महीने से ज़्यादा हो गए हैं, अब ऑलमोस्ट सर्दियां ख़त्म हो रही हैं, जो सर्दियों में चीज़ें फिर भी स्लो हो जाती हैं। अब ये वक्त है जैसे वक्त इकोनॉमिक एक्टिविटी, ट्रैवलिंग जो है, टूरिज़म सब बढ़ेगा, और अभी तक कोई स्ट्रेटजी नज़र नहीं आती इंडियन हुकूमत की तरफ से वहाँ की जो है ज़िंदगी को नॉर्मल करने के लिए, वहाँ पे जो है लोगों को कोई सेंस ऑफ बिलोंग, इंडिपेंडेंस, सेंस ऑफ जो है बिलोंगिंग देने के लिए। वहाँ पे तो वो इसी में खुश हैं कि लोग, और ये सस्टेनेबल सिचुएशन नहीं है कि लोग 6 महीने से घरों में, उन्होंने अपने आप को आम जिंदगी से पीछे किया हुआ है, बच्चे भी स्कूल नहीं जा रहे हैं, हर चीज़ जो है डिस्टर्ब है, मार्केट्स थोड़ी देर के लिए खुलती हैं। ये किसी ना किसी वक्त, और अगर ये इसराइल से सीख रहे हैं कि इस तरह ब्लॉकेट करके, तो इसराइल की सूरत हाल मुख्तलिफ है, ये जो है कश्मीर की सूरत हाल मुख्तलिफ है, वो इसराइल के सीखे हुए सबकों को यहाँ पे नहीं इस्तेमाल कर सकते। तो क्या यानी इंडियन जो ब्यूरोक्रेसी और इंडियन, उसकी हम बड़ी तारीफ सुनते थे कि बड़ा कुछ जो है वो कर सकते हैं और उनके पास बड़े स्किल्स हैं, यहाँ तो लगता है कि वो बिल्कुल मफलूज होके और बिल्कुल वो हरकतें कर रहे हैं जो एक बनाना रिपब्लिक में होती थी, जो एक फौजी डिक्टेटरशिप टाइप की चीज़ में होती। नहीं, लेकिन यहाँ आप ये देखें ना कि होता क्या है जनरली, आप जो जहाँ भी जो कन्फ्लिक्ट एरियाज हैं या हुकूमतें जो इकदाम उठाती, ये एक तरीकाकार होता है कि आप जितना उसको लिंगर ऑन करेंगे, आप जितना उसको प्रोलॉन्ग करेंगे, तो जो एक रेजिस्टेंस होती है वो, या लोग जो अटेंशन होती है, ग्लोबल अटेंशन होती है, वो आस्ता आस्ता जो है वो हटती जाती है। एक जो जो यानी शुरू के दिनों में जितना फोकस्ड होता है कोई चीज़, तो आस्ता आस्ता जो दीगर ममालिक हैं
या इवन लोकल जो चीज़ें हैं, आप दे वही हमें नज़र भी आ रहा है ना कि शुरू के पहले दो तीन माह में कितना इंटरनेशनल प्रेशर भी था, क्रिटिसिज्म भी आ रहा था, डिमांड भी कर रहे थे, तो अब आस्ता आस्ता अब यानी जो दूसरी जो इवन इसमें जो मेन पार्टी है आप वो देखें कि वो खामोश है मुकम्मल, तो ये चीज़ें वो एक हिकमत अमली के तहत कर रहा है, ये नहीं है कि कोई वो बहुत ही कन्फ्यूजन का शिकार है, ये उनको पता था, पहले भी पता था कि कश्मीर की सूरत हाल क्या है और कश्मीर में रहने वाली जो पॉपुलेशन है उनके पॉलिटिकल सेंटिमेंट्स क्या हैं, चूँकि वो 30 साल से ख़ास करके अगर हम पिछली उसकी हिस्ट्री को रहने दें तो 87 से अगर हम देखें तो हिंदुस्तान की हुकूमतों को ये बखूबी अंदाज़ा है, उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनको बखूबी अंदाज़ा है कि पब्लिक सेंटीमेंट्स वहाँ पे क्या है, और यही वजह है कि फ़ौज के ज़रिए वहाँ पे वो मैनेज कर रहे हैं। अब चूँकि जो जो आस्ता आस्ता दिन बढ़ते जा रहे हैं, वक्त गुजरता जा रहा है, तो पब्लिक जो इंटरनेशनल जो फोकस है वो थोड़ा कम होता जा रहा है, और फिर पाकिस्तान जो इस मामले में सबसे आगे आगे होता था चीज़ों को उठाने में, प्रोपोगेट करने में, और पहले तो क्रॉस बॉर्डर चीज़ें भी होती थी, अब पाकिस्तान इस्लामाबाद की तरफ से जितनी खामोशी है इतनी बैन अलावामी तौर पे खामोशी नहीं है, तो ये मैं ये समझता हूँ कि ये नहीं है कि कोई वो इसमें किसी कन्फ्यूजन का शिकार नहीं, लेकिन कन्फ्यूजन की जहाँ मैं बात करता हूँ वहाँ पे इंटरनेशनली जो है लाजमी बात है अटेंशन स्पैन बहुत कम है, एक न्यूज़ साइकिल दो न्यूज़ साइकिल चीज़ चलती है उसके बाद आगे चली जाती है, लेकिन जो ज़मीनी हकायक हैं वो तो मौजूद हैं, तकरीबन 1 करोड़ जो है कश्मीरी, 90 लाख 1 करोड़ कश्मीरी जो हैं वो मौजूद हैं और वो उनकी ज़िंदगी बिल्कुल मफलूज हुई हुई है। दूसरी तरफ जो है अपना पाकिस्तानी गवर्नमेंट शायद कुछ नहीं कर रही, लेकिन जो आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तानी कश्मीर के लोग हैं उनमें भी बेचैनी बढ़ती चली जा रही है, और ये चीज़ें आप देखें ना कि उनमें भी पाकिस्तान ने उन लोगों को रोका है ना, मतलब वहाँ पे भी उनकी हौसला शिकनी की गई है, पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म है इमरान ख़ान ने पहले लोगों को ये कहा कि आप बॉर्डर LOC की तरफ नहीं जाना, अब उसके बाद जो वहाँ पे लोगों के सेंटीमेंट्स हैं वहाँ पे हैं जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है, तो वो चीज़ें भी वहाँ पे आप देखें कि उस तरह की कोई सरगर्मी चले, अगर उसको भी आप डिस्काउंट कर दें, उसको भी अगर आप डिस्काउंट करें तो जो जो लोग इस वक्त हैं, लेकिन जो मैं जो कह रहा हूँ कि जो जो वहाँ की मकामी जो सूरत हाल है वो बुनियादी चीज़ जो वहाँ की हुकूमत को जो प्रॉब्लम हो रहा है ना, वो उनको ये पता है कि मकामी जो लोगों के जज्बात हैं वो क्या हैं, और यही वजह है कि आप ये देखें कि उन्होंने पहले उमर अब्दुल्ला, मुफ्ती महबूबा, फारूक अब्दुल्ला, फैसल, ये इन सब को जो है वो रखा, अब चूँकि वो काफ़ी अरसा गुजर गया उन पे PSA लगाना शुरू कर दिया, चूँकि उनको एक्सटेंड कर सकते हैं, अब इस दौरान सारी हुकूमती सरगर्मियाँ क्या होती है कि जोड़ तोड़ की सारी सियासत होती है, चूँकि आप फ़र्ज करें आप लोगों को तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को तो बेवकूफ़ बना सकते हैं कि जी वहाँ पे हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना चाहते हैं, दूसरी करना चाहते हैं, आप वो कौन सी डेवलपमेंट होगी जहाँ ना आपके साथ वहाँ की लीडरशिप है ना वहाँ के लोग हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं मकामी आबादी के तावन के बगैर कोई जो है वो वहाँ। और दूसरी तरफ ये है कि अगर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वो कर सकते हैं वो भी तो कर नहीं रहे, 6 महीने हो गए कोई इनिशिएटिव, कोई जॉब क्रिएशन का, कोई जो उनके क्लेम्स थे कि हम ये करेंगे या इन्वेस्टमेंट लाएंगे या कहाँ, कतई तौर पर कुछ तो देखे ना, मसला ये है कि जो भी होगा तो कोई पॉलिटिकल आप लोगों को साथ रखेंगे तो कोई प्रोसेस चलेगा तो आप डेवलपमेंट करेंगे ना, डेवलपमेंट कोई आके वहाँ पे एकदम इंडस्ट्री तो नहीं, इंडस्ट्री जहाँ पे लगाएंगे तो वहाँ जिस रियासत के स्टेक्स इन्वॉल्व हैं तो उस वहाँ की पॉलिटिकल लीडरशिप, चाहे आपकी वो प्राक्सी पॉलिटिकल लीडरशिप ही आपके साथ है, अभी तो चूंकि प्राक्सी जो पॉलिटिकल लीडरशिप वो क्रिएट कर रहे हैं वो साथ खुल के साथ आके खड़े होने के लिए तैयार नहीं है, फर्ज करें बहुत सारे हैं जो थर्ड फ्रंट उन्होंने बनाया लेकिन वो इतने रिलेक्टेंट एक शर्मिंदा सी सूरत हाल के सामने आके खुल के बात करने के लिए तैयार नहीं है, कहीं थोड़ा बहुत क्रिटिसाइज करते हैं,
एनसी को, लीडरशिप को, पीडीपी को, हालांकि उसी वो उन्हीं पार्टियों के वो लोग हैं जिनसे उनको वो तोड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो चीज़ जो है वो सस्टेनेबल उनके पास नहीं है और वो कर भी नहीं सकते हैं जब तक वहाँ सूरत हाल नॉर्मल नहीं होती है, लोग जो है वो वहाँ तावन नहीं करते हैं, सियासी क्यादत तावन नहीं करती है, आप फौज के ज़रिए ये चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं। तो दूसरी तरफ जो है कमिंग बैक टू इंटरनेशनली जो चीज़ें हो रही हैं उसमें जो काबिल ज़िक्र दो चीज़ें हुई हैं, एक तो यूएन सेक्रेटरी जनरल का जो पाकिस्तान में विज़िट था जो पाकिस्तान के नुक्ते नज़र से काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन कश्मीर के मामले में उन्होंने वहाँ पे काफ़ी तश्वीश का इजहार किया, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा कि हम आर्बिट्रेशन और हम उसमें वो काम कर सकते हैं अगर दोनों पार्टीज़ राज़ी हों और स्पेशली अगर इंडिया राज़ी हो, पाकिस्तान तो राज़ी है। तो इस मामले में किस तरह के, अगर कोई जो इंडिया का इंटरनेशनली बहुत ही अग्रेसिव स्टैंस है, जिस तरह उन्होंने मलेशिया ने क्रिटिसाइज़ किया उनको, जो है उन्होंने उनसे सोयाबीन की ख़रीद बंद कर दी तो इकोनॉमिक नुकसान पहुँचाया, जबकि अभी टर्की को उन्होंने, टर्की के एम्बेसडर को बुला के उसको कहा कि जी वो जो अर्दोगान ने जो बयान दिया है वो हमारे इंटरनल मामलात में, ये जो यूएन का सेक्रेटरी जनरल जो गया है वहाँ पे, ये तो बेसिकली जो अफगान रेफ्यूजीज के तनाजर में उसका विजिट है पाकिस्तान की रिकग्निशन के लिए कि इनका जो कंट्रीब्यूशन है उनको वहाँ रखने में, लेकिन इस दौरान इन्होंने पाकिस्तान ने यह किया कि वहाँ पे वहाँ जो कश्मीरी लीडरशिप थी उससे भी उनकी मुलाकात करवाई, जिसमें जे के एल एफ का जो है वो रफीक डार हैं, जो यासीन मलिक के जो है वो जे के एल एफ है उनके नुमाइंदा हैं, वो भी उनसे मिले। अब जो फिर वहाँ जो पाकिस्तान के ज़ेरे जो हुर्रियत की जो लोग हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थे, और फिर जो पाकिस्तान वो तो एक यानी वहाँ पे डिनर था जिसमें ये सारे लोग पाकिस्तान का जो ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है, वज़ीर आज़म और सदर भी वहाँ पे मौजूद थे। तो अब ये तो हमें नहीं पता, उनके तस्वीरें तो वहाँ पे आई हैं मिलने की, लेकिन उनको वहाँ पे कितना एक टाइम दिया गया कुछ कहने के लिए, या अब यही चीज़ है कि आप वहाँ पे वो जा रहे हैं लेकिन आपके ज़ेर इंतज़ाम जो कश्मीर है उसकी क़यादत को वहाँ अगर उस यूएन सेक्रेटरी जनरल तक ओपन रसाई नहीं है तो आप फिर हिंदुस्तान के कश्मीर के बारे में क्या, कैसे हिंदुस्तान को आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, क्योंकि वो भी यही कर रहे हैं, वो भी यही कर रहे हैं। आप अगर वो ये कह रहे हैं, वो थोड़े से आगे वो हो गए कि नहीं जी हमने तो इसको अपने साथ मिला लिया है, आप कह रहे हैं नहीं हमने मिलाया नहीं है, लेकिन मिलाया वही काम आपने किया हुआ है बगैर मिलाए हुए, यानी अनडिक्लेयर्ड वे में। तो ये चीज़ें ज़ाहिर है, और इसी वजह से जो इंटरनेशनल जो लीडर्स हैं या यूएन का सेक्रेटरी जनरल दूसरे लोग हैं वो ये कहते हैं कि आप बायलैटरली ये चीज़ें तय करें, चूँकि उनको ये पता है कि ये तनाज़ा सिर्फ़ एक तरफ नहीं एग्जिस्ट करता है, ये जो चीज़ें सिर्फ एक तरफ मौजूद नहीं है, एक तरफ इंडिया ने एक्सट्रीम स्टेप उठा लिया है उस पर, लेकिन यहाँ पर भी अब यहाँ जिस हुकूमत को आप आज़ाद हुकूमत कहते हैं, दूसरी तरफ एक और आपके साथ है गलगित बल्तिस्तान जिसका पता ही नहीं है कि उसका स्टेटस क्या है, वहाँ पर भी आपने एक चीफ मिनिस्टर वो बिठाया हुआ है, बनाया हुआ है, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसी चीज़ नहीं है, वो आपका सूबा नहीं है, डिस्प्यूटेड टेरिटरी आप उसको कहते। तो ये जो चीज़ें हैं, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान जब तक इस पे क्लियरली कोई एक क्लियर स्टांस नहीं लेगा तो उस पे आप हिंदुस्तान की जो पोजीशन है आप उसको उस तरीके से मेरा ख़्याल है उसको जो अंडरमाइन करने की ज़रूरत है उस पे पाकिस्तान को पहले अपनी मॉरल जो स्टैंडिंग है उसको इस पे बेहतर करने की ज़रूरत है। कमिंग बैक टू इंडिया में ही जो अभी पिछले एक दो दिन में योगी आदित्यनाथ ने काफ़ी जो है वो बयानात ऐसे दिए हैं, ये जो वहाँ पे लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ काफ़ी जो है ख़राब बयानात जिसके अंदर उनको मारने की धमकी और ये तमाम चीज़ें जो है वो दे रहे हैं, तो वहाँ पे
और वो सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है, वो जो शाहीन बाग जो प्रोटेस्ट है, अब काफ़ी शहरों में उन्होंने शाहीन बाग के प्रोटेस्ट के हिसाब से के नाम से जो है प्रोटेस्ट शुरू कर दिए हैं, और वो लोगों का जो है प्रोटेस्ट जो है ये CAA और उसके ख़िलाफ़ जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। और दूसरी तरफ मोदी साहब ने फिर अपनी तकरीर में कहा कि ये तमाम चीज़ें जो हैं वो इरिवर्सिबल हैं, कि उनको वापस नहीं ली जाएंगी। तो आपके ख्याल में किस तरफ मामला चलता हुआ दिख रहा है आपको? ये जो अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने दो मीडिएटर अपॉइंट किए हैं शाहीन बाग वालों से मुज़ाकरात करने के, आज भी वो गए हुए थे उनसे मुलाकात के लिए, उससे पहले बल्कि मरहला अमित शाह जो होम मिनिस्टर हैं उन्होंने उनको दावत दी थी कि आप मुज़ाकरा, ये पूरे लोग वहाँ पे पहुँच के फिर वो नहीं मिले तो वो वापस चले गए। तो ये जो सिचुएशन वहाँ वो बनी हुई है, मैं समझता हूँ कि दोनों तरफ यानी एक रिस्क मौजूद है। जो हुकूमत जो बीजेपी की हुकूमत ने कोशिश की है कि इसको कम्युनल शक्ल में पेश करने की, फिर दिल्ली के इलेक्शंस में भी उन्होंने वही स्ट्रेटजी अपनाई, शाहीन बाग को जना पाकिस्तान और फिर केजरीवाल को पाकिस्तान और हिंदुस्तान का जो है वो जंग में तब्दील करने की जो कोशिश थी, तो वो चीज़ें मैं समझता हूँ कि फायर बैक तो बीजेपी को हो रही हैं, लेकिन ये अगर लिंगर ऑन होता है और इसमें चूँकि शाहीन बाग में मेनली जो मुसलमान फोर फ्रंट पे है, तो वो अगर इसको जो जिस तरह पहले से वो एक डाइवर्सिफाइड जो है इसकी जो पोजीशन थी तो उसको मैनेज करने में अगर नाकाम रहते हैं तो ये बीजेपी की कामयाबी होगी। अगर वो चूँकि मैं आज एक वो वारिस पठान है उनका, वो एक दो और थे, मैं उनकी तकरीरें वो देख रहा था कि हम मर्द मजाहिद हैं, हम 15 करोड़ पता नहीं कितने पे, तो अब होता क्या है वो जो है वो उसको मीडिया ज़्यादा वो हाईलाइट करता है, बल्कि ओवैसी का मैं अब देख रहा था कि एक कोई प्रोग्राम था तो उसमें वो कहीं वो निकल रहे थे तो पीछे एक खातून उठी तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने लगी, तो अब वो उन्होंने दौड़ के, हालांकि वो उनका एजेंडा नहीं था, तो वो उन्होंने दौड़ के उसको, वो पुलिस भी खड़ी थी, अब वो फिजिकली उसको वो भी नहीं कर सकते थे वो, लेकिन होता क्या है ये आप वहाँ कहीं शाहीन बाग में कश्मीर का एक वो लग, तो ये चीज़ेंटली नहीं, और होता भी ये है कि ज़रूरी नहीं है कि वो कोई वाकई उसका ऐसा हो, कोई प्लांटेड बिल्कुल हो सकते हैं ना। अब आप ये देखें ना कि मतलब ओवैसी और इन जितने भी मजहबी हैं इनसे हमारा कभी भी कोई मतलब दूर का कोई वो नहीं है, लेकिन चूंकि वो खुद भी इतने स्मार्ट है कि वो पाकिस्तान को, मेरा ख्याल है उससे ज़्यादा तनकीद करने वाला हिंदुस्तान में कोई मुसलमान नहीं है, ठीक है, तो अब उसके उसमें आके कोई पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाएगा तो उससे एक चीज़ समझ आएगी कि ये उसका मेरा ख्याल आदमी नहीं था जो और मेरे ख्याल में वहाँ के लोगों में इतना सियासी शऊर है कि इस तरह की जगह पे जो एक आम उनका हिमायती होगा वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाएगा, तो उससे तो जाहिर तो यही होता है कि वो किसी तरह कोई प्लांटेड या किसी को जो है पैसे देके या किसी तरीके से वो करके वो करवाया गया होगा। इस बात पे अब हम एक वक्फा लें, हमारे वक्फे का टाइम है, वक्फे के बाद आने के बाद हम जो है लाइन ऑफ कंट्रोल के दूसरी तरफ पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा है उसके बारे में कुछ बात करेंगे। नाज़रीन वक्फे के बाद फिर हाजिर। नाज़रीन वक्फे के बाद उमर फारूक और मुमताज़ ख़ान आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। जैसे वक्फे पे जाने से पहले हमने कहा कि अब हम पाकिस्तान के बारे में थोड़ी सी बात कर लेंगे, तो जो पाकिस्तान में आज जो बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है वो जो है अटर्नी जनरल मंसूर अली ख़ान के इस्तीफे की है, जो काफ़ी कंट्रोवर्शियल जो है वो हो गए। उन्होंने चंद दिन पहले सुप्रीम कोर्ट में जो है वो केस चल रहा था, तो उसके बीच में उन्होंने डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जो वहाँ बैठे थे, वो मेरे ख्याल में 10 रुकनी बेंच थी, उनको कहा कि जी हमें पता है कि तुम लोग कौन हो, क्या करते हो, और हमारे पास सबका पता है, यानी काफ़ी थ्रेटनिंग और वो उनको जो है वो किया, बयान दिए
और उसके बाद फिर आज उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, जिस पे उन्होंने अपने इस्तीफ़े में लिखा है कि मैंने ये पाकिस्तान बार काउंसिल जिसका मैं मेंबर हूँ, उन्होंने मुझसे जो है वो रिमांड किया तो मैं इसलिए इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। दूसरी तरफ जो है वो फरोग नसीम, उन्होंने कहा कि नहीं जी ऐसा नहीं है, ये हमने उनसे इस्तीफ़ा मांगा था कि 3 बजे तक आप इस्तीफ़ा दे दें नहीं तो आपको बरतरफ कर दिया जाएगा। तो यानी कहने की एक बात जो इस तमाम में है, अगर आप दूसरी तरफ देखें तो जिस तरह ये अदलिया को भी एक मजाक बन गया है, हर तरफ अदलिया, यानी अदलिया काफ़ी सेक्रेड होती है। हम इस मुल्क में देखते हैं कि कोई यहाँ के सुप्रीम कोर्ट वगैरह का जिक्र नहीं करता, और अगर करता भी है तो काफ़ी इज्जत के साथ। इसी तरह फौज, या वेस्ट में अगर आप देखें फौज को जो है उतने इख्तियारात नहीं है यहाँ पे जैसे पाकिस्तान में, पता ही नहीं होता, लेकिन फौज की हर कोई इज्जत करता है। और फौज की यानी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको एज ए नेशन इज्जत करके और उनकी इज्जत रखनी चाहिए और उनको डेली गुफ्तगू का हिस्सा ना बनाया जाए। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में कोई भी चीज़ जो है सीक्रेट नहीं है, कोई भी चीज़ जो है वो उसकी कोई जो है एक अहमियत नहीं है कि जिसमें उसको जो है जिसका ताल्लुक पर मुल्क से उसको एक पार्टिजन पॉलिटिक्स का और उसका हिस्सा नहीं होना चाहिए। माना कि इसमें कोताहियां हैं, हमारी फ़ौज ने भी में भी और जनरल भी चीज़ें करते हैं, जजेस भी पॉलिटिकल हो जाते हैं, कभी डैम बनाते हैं, कभी कुछ करते हैं, बट स्टिल क्या इस बात की ज़रूरत नहीं है कि पाकिस्तान में किसी तरह इन कुछ इदारों को, इन इदारों के लोगों को भी सबक सीखना चाहिए, और जो बाहर बैठे मीडिया में या जो लोग जो है उन पर क्रिटिसिज्म इतना ज़्यादा करते हैं उसको कोई इसका सिस्टमेटिक तरीका हो, उसका एक मजाक ना बने। यानी पाकिस्तान में ऐसा लगता है कि हर चीज़ का एक मजाक जो है बन गया हुआ है और कोई चीज़ सीक्रेट नहीं। आप, मैं समझता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें हैं आप को दूसरों से सीख सकते हैं, देख के दूसरी रियासतों से आप सीख सकते हैं। आप यानी आज वेस्ट को ले लें, वेस्ट के अंदर आज जो वेटिकन है उसकी जो इज्जत, जब से उन्होंने उसको रियासत से अलग किया है, सियासत से अलग किया है, तो उसकी बड़ी है या कम हुई है? उसकी बड़ी है। बड़ी, ठीक है। क्यों बड़ी है? कि वो अब एक अलग उनका इंस्टीट्यूशन है, अलग इंस्टीट्यूशन है उसका, वो सियासत में उनकी कोई मुदाखलत नहीं है, वो नहीं कर रहे, वो ना और करते भी हैं तो इतनी डायरेक्ट कोई नहीं है। और उनकी उस तरह की हैसियत भी नहीं रही है, और चूंकि इन्होंने कम्प्लीटली उसको सेपरेट कर दिया कि रियासत का कोई मजहब नहीं होता है, ठीक है, तो उससे वेटिकन में एक पैरेलल यानी उसकी इतनी बड़ी इज्जत है इस वक्त कि उस वक्त नहीं थी जब वो रियासत में दाखलत करते, जब वो सियासत में, सियासत में हम दाखलत करते थे। और आप पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग हुआ है, ठीक है, बांग्लादेश में उन्होंने अभी सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट किया, हालांकि बांग्लादेश के भी शुरू के दिनों में मिलिट्री डिक्टेटरशिप रही, लेकिन उन्होंने एक जमहूरी अमल के नतीजे में फौज, लेकिन वो आप देखे ना कि वो कौन सी फौज थी जो मिलिट्री डिक्टेटरशिप, वही थी ना जो पाकिस्तान से अलग हुई थी ना, तो वो तो वही बैच था, चूंकि उन्होंने तो यही सीखा हुआ था कि भाई किसी को हुकूमत नहीं करने देंगे, ये हुकूमत हम खुद ही करेंगे। लेकिन आस्ता आस्ता जब अवामी लीग ने दोबारा कंट्रोल हासिल किया वहाँ पे, तो उन्होंने आके ना सिर्फ फौज को नॉन पॉलिटिकल किया, उनकी मुदाखलत कम की, बल्कि उन लोगों को भी सजा दी जो उस वक्त जो उनकी उस स्ट्रगल के अगेंस्ट जो है वो खड़े थे। और आज उनकी आप इकानमी देख लें, ये इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ कोई मजहबी जो चीज़ें हैं वो कम हो गई है, लेकिन उनकी वो कोशिश कर रहे हैं कि उसको कम से कम किया जाए। और सबसे उसमें इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि रियासत जो है वो ये मजहबी बयानिए को, रुजती बयानिए को लेके नहीं कर रही, और उसका बहुत फ़र्क पड़ता है उसका आम सोसाइटी पर भी, कि अगर आप हर वक्त जो है हर चीज़ में मजहब को नहीं घसीटेंगे तो लोग अपनी आम जिंदगी में भी मजहब को जो है उसको एज ए मजहब के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, उसको जो है सियासत में ले इस्तेमाल नहीं, वो आपका वो एक प्राइवेट मसला हो जाता है ना, फर्ज करें मजहब आपका प्राइवेट मसला हो जाता है, वो रियासत का मसला नहीं होता है। तो आज बांग्लादेश की इकानमी बेहतर हो रही है, बांग्लादेश के जो दीगर इंस्टीट्यूशन हैं, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन, वो बेहतर हो रहे हैं। इंडिया जो पाकिस्तान और ये इकट्ठे बने थे, इंडिया को आप देख लें 50 हम
क्रिटिसिज्म कर भी लें, लेकिन चूंकि वहाँ पे पॉलिटिकल प्रोसेस मुसलसल आज चल रहा है, चाहे बीजेपी कितनी कोशिश कर रही है, लेकिन चूंकि वो चीज़ें वजूद होने की वजह से उनकी दाल वहाँ पे नहीं गल रही है, उनको मज़ामत हर तरफ से आ रही है, मीडिया से आ रही है, जुडिशरी से आ रही है, सिविल सोसाइटी से आ रही है, अपोजिशन से आ रही है, इवन कश्मीर जैसे सेंसिटिव इशू पे, ठीक है, पूरी अपोजिशन खड़ी हो जाती है सारे। अब पाकिस्तान में बदकिस्मती से रियासत, सियासत, मज़हब, जर्नल, जजेस, किसी ने कोई अपना तकद्दस छोड़ा ही नहीं है, बचाया ही नहीं है। और अब कोई थोड़ी बहुत कोशिश करता है बोलने की तो कभी जा जा के पहुंच जाता है उसको, वो डैम के नाम पे, एजुकेशन के नाम पे, जो है वो अस्पतालों के नाम पे उनको जो है वो तितर बितर करते हैं, तहस नहस कर देते हैं वो सारी चीज़। फिर जो है वो उसके बाद दूसरा कोई आ जाता है। आप इमरान खान साहब की पिछली तकरीरें उठाएं जब ये अपोजिशन में थे, अदालतों के लिए क्या कहते थे कि जी इनको बिल्कुल आज़ाद होना चाहिए, मीडिया के लिए क्या कहते थे इनको बिल्कुल आज़ाद होना चाहिए, बर्तानिया की हर जगह पे बर्तानिया की जो है वो मिसालें दी जाती थी, यूरोप की मिसालें दी जाती थी, मीडिया के हवाले से, अदालत के हवाले से, जो है वो गवर्नमेंट के हवाले से। उसी पे यानी याद आया कि अभी जो है एक और इशू जो पाकिस्तान में इमरान खान इस वक्त जो है बहुत मीडिया के खिलाफ जो है वो हो गए हुए हैं, सोशल मीडिया और मीडिया को कि जी वो उनका बकौल वो कहते हैं कि जी जाके कैमरा लेके माइक लेके खड़े हो जाते हैं और लोगों से कहते हैं कि जी आप पता है महंगाई है, लोग कहते हैं तो वो कहते हैं आगे से उन्होंने कहा कि वो लोग और क्या कहेंगे, कहेंगे जी महंगाई है। तो ये सच है तो महंगाई है, अगर आप अपनी बात भी सुने तो इंतहाई अहमकाना बात है कि आप ये नहीं कह रहे और ना ये रिपोर्टर ये करते हैं कि जाके पहले किसी को कोच किया है, बल्कि वो लोगों से पूछ रहे हैं, सवाल पूछते हैं और उसके जवाब में उन्होंने जो सच्चाई है वही बयान करनी है और आप उनका मजाक उड़ा रहे हैं कि जैसे वो झूठ बोल रहे हैं। ये तो हकीकत है, अगर आप एक अपना सर धंस के बैठे हुए रेत में तो उसका ये मतलब नहीं है कि बाकी सब ने ये कर दिया और लोगों के एग्जिस्टेंस का मसला हुआ है। तो उसी बारे में जब उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें एक साफी ने उनसे पूछा कि जी आप कैसा मीडिया का मॉडल चाहते हैं, क्या वो जो है आप सऊदी अरब की तरह चाहते हैं या चीन की तरह जाते हैं, तो फिर उन्होंने ये दो दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में फिर यही कहा कि नहीं जी मैं बर्तानिया की तरह चाहता हूँ। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि उनको अगर बर्तानिया की तरह चाहते हैं तो बर्तानिया का सिस्टम तो बिल्कुल ओपन है, उसके अंदर जो है मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं है, कोई हुकूमत पाबंदी नहीं लगाती, और दूसरी तरफ उन्होंने जो है वो लाइबल का कानून बहुत स्ट्रॉन्ग बनाया हुआ है, तो उसमें अगर कोई मीडिया गलत बात करता है तो आप लोगों को हक है कि उसको सू करें और उसका बड़ी जल्दी उसका फैसला होता है और लोगों में वो पूरा हो जाता है। तो ये इमरान खान के कॉल और फेल में इतना बड़ा तजाद और साथ में वो जो अब सोशल मीडिया को रेगुलेट करना चाहते हैं, अगर आप उनके बयान पढ़ें पिछले तो उन सब में यही कहा है कि वो जब वो धरना कर रहे थे उसके बाद कि क्या आप पागल हो गए कि आप सोशल मीडिया को कंट्रोल कर रहे हैं, वो तो कंट्रोल हो ही नहीं सकता, उससे तो उसको तो आज़ाद होना चाहिए, वो तो वार्न करते रहे और अब वो उनको हर चीज़ का इल्ज़ाम जो है वो सोशल मीडिया के और मीडिया के ऊपर है कि हकीकत में कुछ नहीं हो रहा, यही कर रहे हैं। देखिए आप देखें ना प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जो आप क्या क्या रहे हैं, ये तो आप जब अपोजिशन में होते हैं या जब आपको कोई चीज़ शूट नहीं कर रही होती है तो आप कह रहे होते हैं। टेस्ट तो आपका तब होता है जब आप पावर में होते हैं, ठीक है, पावर आपके पास होती है तो आप वाकई आपका सियासी रवैया क्या है। चूँकि ये गैर जमहूरी रवैये एक खाली इमरान खान में नहीं, पूरी पाकिस्तानी रियासत में ये घुसा हुआ है, तमाम इवन अपोजिशन पार्टी अपोजिशन में सब में। अपोजिशन को क्या वो था कि वो थोड़ा सा मीडिया को टारगेट क्यों, चूंकि वो दो चार दफा रूल कर चुके हैं, उनको पता है कि इस मीडिया को जितना हम वो करेंगे तो उतनी रेजिस्टेंस वापस आएगी, तो वो जिस तरह मतलब पीपल्स पार्टी ने सबसे ज्यादा टॉलरेट किया मीडिया को, फिर नून लीग ने थोड़ा सीखा। अब इमरान खान जब बाहर सियासत से बाहर था तो वो उसको तो गवर्नेंस का आइडिया ही नहीं था ना कि वो गवर्नेंस होती क्या चीज़ है,
मतलब वो ये समझ रहा था कि इंग्लैंड खुद ब खुद शायद कोई चल रहा है, इंग्लैंड के पीछे कोई 300 साल की हिस्ट्री नहीं है पॉलिटिकल प्रोसेस की, खुद ब खुद इतना जो है वो ओपन हो गया है, लिबरल हो गया है, डेमोक्रेट हो गया है और मॉडरेट हो गई है सोसाइटी ऐसी। मतलब एक आदमी हर चीज के पीछे एक स्ट्रगल है, लोगों ने अपनी जान दी है, लोगों ने उस स्ट्रगल में अपनी जानें दी। वही मैं कह रहा हूँ ना, हिस्ट्री है। आप ये देखें ना कि ब्रिटेन में, आप ब्रिटेन की इनलाइटनमेंट की या यूरोप की इनलाइटनमेंट की अगर हिस्ट्री को आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी 16th और 17th सेंचुरी में बहुत मुजामत होती थी, काफी लोगों को जो है कत्ल किया गया, काफी जब वहाँ पे आई जो है वो ऑटोमन एम्पायर से इंपोर्ट की गई तो उसके खिलाफ वहाँ के किंग ने फतवा दिया, चूंकि वहाँ काफ़ी हाउसेज में बैठ के सबसे ज़्यादा डिस्कशन होती थी, तो वो कह रहे थे कि यहाँ तो वो ये चीज़ें कहाँ से आ रही हैं। लेकिन वहाँ पे लोग मारे गए, एक ने जो है वो बुक प्रिंट की तो उन्होंने कहा कि बताओ किसने की, तो उसने नहीं बताया तो वो एग्जीक्यूट किया गया। तो ये चीज़ें नहीं है कि ऐसे आगे, लेकिन आप और हम यहाँ रह रहे हैं तो हमें तो आइडिया होता है ना, पॉलिटिकल वर्कर को तो पता होता है कि ये चीज़ें कैसे डेवलप होती हैं। इमरान खान की बदकिस्मती ये है कि वो यूरोप के अंदर रह के भी यूरोप को नहीं जान सका। मेरे ख्याल में इमरान खान की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि उसको ये अंदाज़ा ही नहीं है कि उसको क्या चीज़ें नहीं पता, और वो इसलिए, अगर आपको पता ही नहीं कि अगर आप समझते हैं आपको हर चीज़ पता है तो फिर आपके पास कुछ सीखने को, कुछ पढ़ने के लिए तो रह नहीं जाता। तो वो सिर्फ ये समझते हैं उनको इसी के ऊपर है कि थर्ड डिवीजन में ही सही, लेकिन उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से जी डिग्री की है। आप ये देखें ना कि एक मतलब लोगों की कितनी तवक्कुआत थी इमरान खान के साथ, वो ये समझ रहे थे कि ये एक रोशन ख्याल टाइप का, अब वो रोशन ख्याल टाइप का आदमी जाके ढेर कहाँ हुआ, एक पाक पतन पे जाके जो है वो ढेर मतलब वो हो गया, और अभी भी फतवे जो है वो सुनाए फूकों से और जो है वो तावीजों से और इस किस्म की चीजों से फैसले होते हैं। बलूचिस्तान में वो उन्होंने का वो लगाया है, मेरा ख्याल सेक्रेटरी या चीफ सेक्रेटरी या कौन, वो कह रहे हैं कि मीडिया पे वो कह रहे थे कि उनकी बेगम ने रिकमेंड किया तो वो तो कोई भी मेरे ख्याल में ऐसे हालात में आप 22 करोड़ की रियासत अगर आप इस तरह चलाएंगे तो मेरा ख्याल है इस पे तो तबसरा कुछ बनता ही नहीं है। और फिर ख़ास करके उनके ऊपर जो मैं समझता हूँ जिनको मुक्तदर हल्के कहते हैं वहाँ पे, और जिनका एक करदार रहा भी है फैसिलिटेट करने में उनको आगे लाने में, तो आप मैं समझता हूँ कि जिस डगर पे इस वक्त पाकिस्तान जा रहा है और माशी तौर पे जहाँ पे पाकिस्तान जो खड़ा है, और आप यही FATF को देख लें कि आप हैं वो FATF है कि वो कह रहे हैं अभी तक वो 13 जो उसके पॉइंट से आपने मीट नहीं किए हैं, तो आप अगर नहीं करते तो जून में आपको ब्लैकलिस्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। उसकी वजह से आपने ये जितने ग्रुप्स पहले वहाँ पे बनाए थे आज अभी तक आपको ये समझ नहीं आ रही है कि इनको क्या करें, ये हमारे एहसास हैं या नहीं है, अब मैं मुल्क पहले अहम है या ये लोग पहले अहम है, तो आप कैसे इन चीज़ों को एड्रेस करेंगे। वहाँ तमाम चीज़ें जिसके पास थोड़ी बहुत पावर आती है वो उसको अब्यूज़ करता है। लेकिन दूसरी तरफ जो है ना, आपने 22 करोड़ 25 करोड़ जो आवाम हैं उनकी, यानी आप बेहसी का ये आलम देखें कि अभी 3-4 दिन पहले जो वाकया हुआ कि वहाँ पे KPT पे कराची में किमाड़ी पे 14 लोग 15 लोग मेरे ख्याल में मर गए हैं, कभी कहा जी जहरीली गैस है, फिर कहा गया कि जी वो सोयाबीन डस्ट है जो एक जहाज से उतारी जा रही थी, जो भी वजह थी, लेकिन कोई हुकूमती मशीनरी, यानी ये काम तो सबसे पहले होता है पूरी दुनिया में कि अगर कहीं पे किसी भी किस्म का कोई हैजर्डस मटेरियल का वो है तो उस इलाके को इवैक्यूएट करा दिया जाता है।
یعنی اس جگہ پہ کوئی حکومتی کسی نہ سندھ حکومت نے نہ فیڈرل حکومت نے, بلکہ انہوں نے اگلے دن کے پی ٹی کے چیئرمین نے جو ہے وہ کر کے انہوں نے کہا کہ جی ہمارے تو وہاں پہ کچھ, سب نے اپنے ہاتھ دھو لیے, کسی نے وہ لوگ حالانکہ, اور بے حسی کی انتہا یہ دیکھیں کہ اس علاقے میں جہاں 5 روپے کا یہ ماسک ملتا تھا منہ پہ لگانے کا, اس کی قیمت جو ہے وہاں کے لوگوں نے جو وہاں بیچ رہے تھے اس کی 35 روپے کر دی. حالانکہ پوری دنیا میں تو یہ ہوتا ہے کہ لوگ ایسے وقت میں سب کو مفت میں بانٹ رہے ہوتے ہیں یا کم از کم قیمت تو نہیں بڑھاتے. یعنی یہ کس قسم کی سوسائٹی ہے کہ جس میں یہ اتنا بڑا علاقہ نہیں تھا جن کو بڑے آرام سے ایویکویٹ کیا جا سکتا تھا, جن کے لیے بہت کچھ کیا جا سکتا تھا, کسی اس نے سوائے اپنی آپ کو محفوظ کرنے کے کہ ان پہ الزام نہ آ جائے, کسی نے وہ وفاقی وزیروں علی زیدی, یہ تمام وزیر تو عمران خان کے ایک مسخروں کی طرح لگتے ہیں کہ وہ بس بیان مسخروں کی طرح دے دیتے ہیں. آج دیکھیں وہ جو چین میں طالب علم پھنسے ہوئے ان کے والدین نے وہاں آج پروٹیسٹ کیا. پروٹیسٹ جی, آپ دنیا کے کسی ملک نے اپنا باشندہ وہاں نہیں چھوڑا, ماسوائے پاکستان کے, یوں سری لنکا بنگلہ دیش کوئی افریقن ملکوں نے نہیں چھوڑے, سب لے گئے ہیں واپس. اور یہ بیچارے اسٹوڈنٹ ہیں جو والدین کی ہوپ ہے, ہوپ ہے. آپ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, آپ کا بیٹا وہاں پہ پھنسا ہو, مجھے یہ نہیں, میں تو بالکل, ہم بچوں والے ہیں نا آج, مطلب ہمیں خود سوچنا چاہیے بھائی آپ ہیں کہ آپ 400-500 آدمی کو ایک کسی الگ جگہ پہ جا کے 2 ویک کے لیے نہیں رکھ سکتے. پاکستان میں کوئی ایک الگ جگہ اتنی نہیں ہے, آپ ان کو لا کے گوادر میں, آپ ان کو لا کے کہیں پنجاب کے کسی سیپریٹ ایریا میں, کراچی میں بہت سارے علاقے ہیں. لیکن اس کے اوپر اگین بے حسی, سوسائٹی کی بے حسی کی بات. آپ یہ دیکھیں کہ جنرل سوسائٹی میں اس کے اوپر کوئی, یعنی اسی قوم کے بچے ہیں جو وہاں پھنسے ہوئے ہیں, چلو جن کے ہیں وہ تو کر رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ کہیں آپ کو یہ ڈسکشن بھی نہیں دکھتا کہ حکومت کی کیا ذمہ داری ہے, کہیں وہ نہیں ہے. بلکہ وہ تو اس کو یہ کہتے ہیں کہ جی اگر ہم نے وہ کر دیا تو چائنا ناراض ہو جائے گا کہ جی ہم چائنا کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. اس چیز میں نہ چائنا کے ناراض ہونے کا, اگر امریکہ اور اگر پوری دنیا نکال کے لے کے جا رہی ہے اور آپ لے جاتے ہیں, اور اگر وہ ناراض بھی ہوتے ہیں تو آپ ان سے ان کو سمجھائیں, ان کو بتائیں. ناراض کیوں ہو جائیں گے, آپ کے وہ شہری ہیں, آپ کے شہری پہلے آپ کی ذمہ داری ہے. نہیں وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ریاست کی ذمہ داری شہریوں کو پہلے خوش رکھنے کی ہوتی ہے کہ کسی دوسرے ملک کو خوش رکھنے کی ہوتی ہے. آپ جتنا بھی چائنا کے ساتھ آپ کا قریبی تعلق ہو, لیکن آپ کے وہ شہری ہیں, ان کی یہ توقع ہے کہ کسی بھی مشکل ترین وقت میں یہ ملک ہمیں آ کے ریسکیو کرے گا. آپ ان کو ڈمپ کر کے آپ نے رکھ دیا اور ان کے لیے آپ سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ کون سی ریاستی پالیسی ہوتی ہے کہ چائنا جو وہ ناراض ہو جائے. اس میں بھی جیسے جو میرے خیال میں جو ان کے ایڈوائزر فار ہیلتھ ہیں, ایک تو الیکٹڈ لوگ تو کم ہی ہیں, زیادہ تر ایڈوائزر ظفر مرزا, جن کی پریس کانفرنس کے دوران ان پیرنٹس نے جو ہے مظاہرہ کیا جس پہ ان کو چھوڑ کے جانا پڑا. لیکن اگر جب آپ ان کی بات سنیں جب وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں تو ایک عجیب رعونت, ایک عجیب جیسے یہ خدا ہے زمین پہ اور بس ان کے مرضی ہے جو وہ یہ کریں. ان کی نظر میں کسی کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ایک عام آدمی کی اگر زندگی جاتی ہے, 14 لوگ وہاں مر گئے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں, لوگ بھوک سے خودکشی کر رہے ہیں, کسی چیز کی. آپ اگر یہ چیز آپ حکومت کے جو سپورٹر ہیں ان سے آپ بات کریں گے تو ان نے بالکل جس طرح کلوزڈ مائنڈ کے ساتھ آپ چیزوں کو نہیں دیکھ, وہ کہیں گے جی یہ صرف حکومت کو جو ہے وہ عطف تنقید وہ بنا رہے ہیں, عمران خان تو بہت شاندار کام وہ کر رہا ہے. اب لوگ ہیں جب اپنا جو ہے وہ یعنی یو مائنڈ فیکلٹیز کو استعمال نہیں کریں گے, عقیدت عقیدت میں چلے جائیں گے تو پھر آپ کیسے وہ کریں چیلنجز کو وہ کریں گے. ممتاز صاحب ہمارا وقت ختم ہونے جا رہا ہے, میں بھی اگلے پروگرام میں ہم کم از کم اس بات پہ, یہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان بہت کام کر رہے ہیں بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں, ذرا سے اس کے اوپر بھی کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا کر رہے ہیں اور اس کا کیا رزلٹ. یعنی پہلے وہ کہتے تھے ہمیں ٹائم دیں, اب تو 1.5 سال سے زیادہ ہو گیا, 1.5 سال کافی عرصہ ہوتا ہے, 1.5 سال میں آپ بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں اگلے پروگرام تک ہم اس کو مؤخر کرتے ہیں, اور اگلے پروگرام میں اگر خدا نخواستہ کوئی اور جو ہے ڈیولپمنٹ نہ ہو گئی اس خطے میں تو اس بات کو جو ہے موضوع بنا کے اس پہ بات چیت کی جائے. ناظرین اگلے ہفتے تک کے لیے خدا حافظ. شکریہ.
Thank you.